खबर शामिल करते हैं कराची से। अवामी कॉलोनी पुलिस की दो मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ। मोटरसाइकिल और रक्षा चोरी में मुलविस दो मुलजमान गिरफ्तार। मुलजमान से चोरी शुदा रक्षा और मोटरसाइकिल बरामद। मुलजमान में मोहम्मद साकिब और दानिश शामिल। मुलजमान आदि जराइम पेशा हैं। मुलजमान के खिलाफ माजी में भी मुख्तलिफ नौइयत के मुकदमात दर्ज हैं। SHO अवामी कॉलोनी सफदर मशवानी ने मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया। मीज़ान न्यूज़ से जाना मजई की रिपोर्ट।